भाई साहब का गाँव। होंगे दादी पीछे गए होंगे शायद। हाँ गांव का रास्ता। गांव कौन सा बताया था भाई आपने? पीड़ा। अच्छा पीड़ा गांव में आ रखे हैं भाई के साथ। ये देखो पुराने जमाने के घर ऐसे होता था। देखो हाइट देखो मेरे, क्या करा झुक के आओ। पॉली हाउस। अच्छा सोलर सिस्टम। नीचे को जाना है ऊपर। अच्छा ये बगीचा उनका। दिल मेरा मेरी जला